ये है ब्लैक पैंथर की आवाज, ये है स्पोर्ट कार जैगुआर की साउंड। क्यों लगी ना मिलती जुलती, बट असल में ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, बल्कि जानबूझकर की गई साजिश है। आइए बताता हूँ। दरअसल जब जैगुआर कंपनी कार डिजाइन कर रहा था, तब उन्हें इंजन की आवाज डीप और भोकाली लगे, इसके लिए जैगुआर को चुना। इस पैंथर की आवाज डीप और डरावनी लगती है, इसीलिए इसके जैसे इंजन की साउंड रखी कि जब भी कोई कार में बैठे तब लगना चाहिए हाँ भाई वाकई में गाड़ी तो तगड़ी है। इसीलिए इन स्पोर्ट्स कार की आवाज इस तरीके से आती है। बाकी आप बताओ इन दोनों में सबसे बेस्ट आवाज किसकी लगी, मुझे कमेंट में बताओ।